तो दोस्तों आज हम आ गए अपनी पार्किंग में और हम आज धमाल मचाएंगे गोवो 900 से। तो देख सकते हैं गोवो 900 अपना पुराना शेर रखा है स्कूटी पे और वो ओबेज का 8 इंच का सबवूफर रखा हुआ है। तो देख सकते हैं आप। अब हम हल्ला काटेंगे उससे दबा के। तो भाई हम आ चुके हैं पार्किंग में। अरे दोबारा क्यों बता रहा हूँ। तो मैं ये कह रहा था, ये देखो भाई हमने पार्किंग में रख दिया है अपना स्पीकर देख सकते हैं भाई। ये है गोवो 900 यहाँ पे रखा है और वो रखा है का सबवूफर, मतलब सबवूफर कैबिनेट जिसमें फ्रेडो का 8 इंच का सबवूफर लगा है। और अब हम ये चेक करेंगे कि ये 350 गज की पार्किंग है, क्या इसमें धमाल उठा पाएगी ये, कि साउंड कैसे आ रही है। तो एक बार यहीं पे सेट करके देखते हैं। ये कितना दूर रखा है मैंने, कम से कम 2 4 6 8 10 15, ये 22-23 फीट दूर रखा हुआ है हमने अपना प्रोडक्ट। अब हम रख देते हैं 25 फीट, 25 से ज़्यादा है। वॉल्यूम 70%। तो जिसके पास गोवो 900 है कर लो ये एक्सपेरिमेंट, आउट ऑफ वारंटी वाले एक्सपेरिमेंट करो। वही गाना प्ले हुआ है ऑनलाइन भी, ऑफलाइन दूसरा बजाते हैं। इधर रखना पड़ेगा थोड़ा, फ़ोन के वहाँ से हटना पड़ेगा भाई। एक्सपेरिमेंट एक नंबर है भाई वो के साथ। तो देख लो भाई, लैपटॉप से बजा रहा हूँ, देख सकते हैं। अरे थोड़ा हॉटस्पॉट से कनेक्शन है तो इस मारे बीच बीच में ये डिस्कनेक्ट हो रहा है। वोडाफोन का नेट सबसे बकवास है।
देखते हैं भाई, एक बेस बूस्टेड सॉन्ग खिलाया हमने पिटल 45 से चलाया। कसम से 15-15, 16-16 हज़ार तुम खर्च करते हो टावर स्पीकर ये वो, पर इसने तो भाई धुआं उठा रखा है। और ये ऐसा प्रोडक्ट है जिसकी माँ बहने कर रखे मैंने। अब स्पॉटिफाई पे असली मतलब कंप्रेस्ड ऑडियो नहीं गई, और क्या धुआं उठाया है भाई इसने। और पहले बताता हूँ, वॉल्यूम मैंने 80% पे रखी हुई है, ठीक है। 80% वॉल्यूम और स्पॉटिफाई के आउटपुट के साथ तो क्या ही बोलूँ यार, एक नंबर प्रोडक्ट है। तो जो लोग बोलते हैं 80-90 वॉट है, ठीक है, तो मैंने कहा यार कुछ भी बोलते हैं भाई, इस प्राइस में इस जैसे प्रोडक्ट तो है ही नहीं, ठीक है। और इसके टक्कर में सिर्फ वही आते हैं, बोट हो गया, ये बोट का थंप हो गया, ऑलमोस्ट सेम है, डिज़ाइन अलग है, उसमें साउंड ट्यूनिंग थोड़ी सी अलग है, ठीक है। और जिसको गोवा 900 का चस्का लग जाता है ना, उसे कोई दूसरी चीज़ पसंद आती नहीं है। और ये देखो भाई, ये दिख रहा है तुम्हें, लाइट दिख रही है इसकी कितनी स्टेबल है, पता नहीं भाई क्या ही प्रोडक्ट है ये। यहाँ तो और खतरनाक आ रही है। फुल आवाज करता हूँ एक बारी। 100% 200 वॉट है ये, 100%। और आपको लग रहा होगा कि भाई ये इसमें ये इतना बड़ा सब वूफर लगा दिया इसने, उसकी वजह से लाउडनेस बढ़ गई है। नहीं भाई, पावर उसमें सब वूफर का भी पूरी पावर नहीं मिल रही, पावर जितनी आईसी में सेट है उतनी ही जा रही है उधर, इसलिए तो सब वूफर इसका मस्त कामयाब है तभी। और ये इसलिए अभी तक जला भी नहीं है। एक गाना और हो जाए यार, बड़े दिनों बाद पार्किंग में साउंड टेस्ट करा, एक गाना और बजा देता हूँ। क्या बताऊँ, टेढ़ा मेढ़ा गाना बजा देता हूँ। नहीं, इस प्लेलिस्ट में सही गाने नहीं है। भाई आज के लिए बहुत हल्ला मचा दिया हमने, अब चलते हैं अपने घर, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय बाय।